क्योंकि लड़कियां बहुत तमीज से चीखती हैं। हाँ? नहीं, कुछ तो छींकती नहीं, वापस अंदर ले जाती हैं, ये रोक लेती हैं, कुछ पावर्स होती हैं इनमें यार। मेरी एक फ्रेंड है, उसको छींक आती है, वो जोन में ही चली जाती है 1 सेकेंड। गई। मैं क्या आत्मा बुलाई थी क्या? मैं तेरे सामने बैठा, मेरी फट गई यार, क्या हो गया तुझे? वो बहुत ही कॉन्शियस रहती कि ना पब्लिकली छींक ना निकल जाए मेरी, लेकिन कई बार आप नहीं रोक पाते। तो एक बार हम एक रेस्टोरेंट में बैठे थे, करती, मैंने क्या हो गया कि मैं खुल के चीख, फेफड़े फट जाएंगे तेरे, ये आंखों के डेले बाहर आ जाते हैं भाई छींक रोकने से। और वो इसमें भी एम्बैरेस हो गई है, सॉरी, ओह गॉड, ओह फादर, आई हैव सिन्ड। और ये हम लौंडों को छींकते देख लो, हम आदमियों को। हमारी छींक नहीं होती, हमारा परफॉर्मेंस होता है। देखा कभी किसी अंकल को? हरिओम माता रानी रक्षा करे।